हेलो स्टूडेंट, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट चैप्टर नंबर 6, माय चाइल्डहुड। दिस चैप्टर इज रिटन बाय APJ अब्दुल कलाम। दिस इज अ ऑटोबायोग्राफी ऑफ APJ अब्दुल कलाम। अबुल पाकर जैनुल आबदीन वाज हिज फुल नेम। दिस चैप्टर इज एक्सट्रैक्ट फ्रॉम द बुक बीहाइव। As you know, there are two books of in your course. First book name is Beehive and second book name is Moments. So today we will read about chapter number 6, as you know, My Childhood. First of all, you will open your book and see in the chapter. I read the chapter and you see, and after reading the chapter I will explain the whole chapter to you. I was born into a middle class Tamil family in the Iceland town of Rameshwaram in the erstwhile Madras state. My father Jainul Abdin, that is a autobiography of APJ Abdul Kalam, that is why he writes this chapter of his childhood. My father Jainul Abdin had neither much formal education nor much wealth. Despite these disadvantages, he possessed great innate wisdom and a true generosity of spirit. He had an ideal helpmate in my mother, Ashi Amma. I do not recall the exact number of people she fed every day, but I am quite certain that far more outsiders ate with us than all the members of our own family put together. I was one of many children, a short boy with a rather undistinguished looks, born to tall and handsome parents. We lived in our ancestral house, which was built in the middle of the 19th century. It was a fairly large pakka house made of limestones and bricks on the Mosque Street in the Rameshwaram. My austere father used to avoid all inessential comforts and luxuries. However, all necessities were provided for in terms of food, medicine or clothes. In fact, I would say mine was a very secure childhood, both materially and emotionally. The Second World War broke out in 1939 when I was 8 years old. For reason I have never been able to understand, a sudden demand for tamarind seeds erupted in the market. I used to collect the seeds and sell them to a provision shop on a mosque street. A day's collection would fetch me the princely sum of 1 anas. My brother-in-law Jalaluddin would tell me stories about the bar, which I would later attempt to trace in the headlines in Dinamani. Our area, being isolated, was completely unaffected by the war. But soon India was forced to join the Allied forces and something like a state of emergency was declared. The first casualty came in the form of the suspension of the train halt at the Rameshwaram station. The newspaper now had to be bundled and thrown out from the moving train on the Rameshwaram road between Rameshwaram and Dhanushkodi. That forced my cousin Shamsuddin, who distributed newspaper in Rameshwaram,
to look for a helping hand to the catch of bundles, and as if naturally I filled the slot. Shamsuddin helped me earn my first wages. Half a century later, I can still feel the surge of the pride in earning my own money for the first time. Now explain the paragraph which I read. I was born into a middle class Tamil family. APJ Abdul Kalam yahan par explain kar rahe hain, apni baat ko bata rahe hain. I was born into a middle class family. Keh rahe hain ki mera janm ek madhyam vargi parivar mein hua tha. Madhyam vargi kaisa parivar hota hai jo ki bahut ameer bhi nahi hota aur bahut gareeb bhi nahi hota aur apna budget ke anusar hi apna kaam chalata hai. Khana peena uska theek thaak hota hai. Ye middle class family kehlati hai. I was born into a middle class family, Tamil family. Mera janm ek middle class, ek madhyam vargi Tamil parivar mein hua tha. In the Iceland town of Rameshwaram. Rameshwaram शहर का एक टाउन, छोटा सा कस्बा है, एक टाउन है, आइसलैंड है किनारे पर, इन द ईस्ट वाइल मद्रास स्टेट, जो कि मद्रास स्टेट में लगता है. पहले मद्रास स्टेट से एक रियासत थी, एक वहाँ पर एक प्रदेश अपना खुद का था, एक राजा हुआ करता था मद्रास का. तो मद्रास स्टेट का एक छोटा सा कस्बा रामेश्वरम के आइसलैंड में, कह रहे तमिल फैमिली में मेरा जन्म हुआ था. माई फादर जैनुलाब्दीन, इनके पिता का नाम जैनुलाब्दीन था, हैड नेदर मच फॉर्मल एजुकेशन. उन्होंने बहुत अधिक फॉर्मल यानी कि औपचारिक शिक्षा तो नहीं ली थी, यानी कि स्कूल जाकर क्लासों में बैठकर इस तरह से कोई शिक्षा ग्रहण नहीं की थी. नॉर मच वेल्थ, ना ही बहुत अमीर थे, बहुत पैसे वाले थे. नॉट मच एजुकेटेड, नॉट मच वेल्थी, ना ही अमीर ना ही शिक्षित. डिस्पाइट दिस डिसएडवांटेजेस, और इन सब डिसएडवांटेजेस के बावजूद, इन सब के बावजूद भी ही पजेस्ड ग्रेट इननेट विजडम, बुद्धि बहुत इननेट, ऐसी बुद्धि जो कि उनको कुदरत ने, ईश्वर ने, ऊपर वाले ने जो है उन्हें प्रदान किए थे. इननेट विजडम एंड अ ट्रू जेनरसिटी ऑफ स्पिरिट. फिर भी उनके अंदर एक ऐसी क्वालिटी थी, ऐसी आत्मा उनकी, ऐसी स्पिरिट थी जो कि उनके अंदर ग्रेट विजडम, एक बहुत बुद्धिमानी व्यक्ति थे. पढ़े लिखे नहीं थे, बहुत औपचारिक शिक्षा नहीं ली थी, बहुत वेल्दी नहीं थे, लेकिन उनके अंदर बुद्धि बहुत थी. ही हैड एन आइडियल हेल्पमेट इन माई मदर, और मेरी माँ के बहुत ज़्यादा हेल्पमेट थे, बहुत मददगार थे, बहुत मदद करते थे मेरी माँ को जब मेरी माँ को ज़रूरत पड़ती थी. आशी अम्मा, और मेरी माँ का क्या नाम था, आशी अम्मा. ये क्वेश्चन बाद में ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आते हैं. आपको पता है नई शिक्षा नीति के अनुसार जो है बहुत कुछ चेंज होने जा रहा है, बहुत कुछ चेंज हो चुका है, और अभी इसी साल भी जो है 10th और 12th में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बेस पर ही उनके बोर्ड एग्ज़ाम होना है, नवंबर में उनका एग्ज़ाम होना है. तो इस तरह से सब कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, तो आशी अम्मा इस टाइप के, या जैनुलाब्दीन उनके पिता का नाम, इस टाइप के क्वेश्चन उसमें आ सकते हैं. आई डू नॉट रिकॉल द एग्जैक्ट नंबर ऑफ पीपल शी फैड एवरी डे, मुझे कह रहे याद नहीं कि डेली मेरी माँ कितने लोगों को खाना खिलाती थी. कितनी अच्छी एक यहाँ पर एक उनकी एक आदत, जिसको हैबिट बोल सकते हैं, कितनी अच्छी हैबिट थी कि वो रोज़ किसी न किसी को खाना खिलाती थी. कह रहे मुझे नहीं पता, मुझे याद ही नहीं है कि एक दिन में वो कितने सारे लोगों को खाना खिलाती थी. बट आई एम क्वाइट सर्टेन दैट फार मोर आउटसाइडर एड विथ यू अस देन ऑल द मेम्बर आवर फैमिली पुट टुगेदर. लेकिन कह रहे हैं आई एम क्वाइट सर्टेन, लेकिन मुझे इतना ज़रूर पता है दैट फार मोर आउटसाइडर, कि बहुत सारे बाहर के दूर दराज के लोग जो आया करते थे एड विथ अस, वो हमारे साथ खाना खाया करते थे, मेरी माँ खाना खिलाया करती, देन ऑल द मेम्बर्स ऑफ आवर फैमिली पुट टुगेदर, और साथ में हमारे परिवार के और भी जितने लोग हुआ करते थे सब लोग साथ में ही खाना खाया करते थे सारे लोग. आई वॉज वन ऑफ मैनी चिल्ड्रन, मेरे पिता के बहुत सारे बच्चे थे और उन बहुत सारे बच्चों में मैं भी एक बच्चा था. आई अ शॉर्ट बॉय विथ रादर अनडिस्टिंग्विश्ड लुक्ड, मैं थोड़ा सा ठिकना सा था, ज़्यादा लंबा नहीं था, और मेरा जो लुक था अनडिस्टिंग्विश्ड, बहुत सुंदर, बहुत खूबसूरत नहीं था कि मैं दूसरे से उसकी तुलना कर सकूं.
साधारण सा, सिंपल सा, ठिगना सा, बस सूरत सा, बॉर्न टू टाल एंड हैंडसम पेरेंट्स, जबकि मेरे माता पिता तो हैंडसम थे, टॉल थे, लंबे थे, लेकिन मेरी लंबाई नहीं थी और मैं बहुत सुंदर भी नहीं था। वी लिव्ड इन आवर इंसेस्ट्रल हाउस, और हम अपने पूर्वजों के ही घर में रहते थे। जिस घर में मेरे पूर्वज रहते थे, मेरे पापा के दादा, दादा के पापा, ये सारे लोग रहते थे उसी घर में हमेशा से, जो लोग रहते थे मैं भी उसी घर में रहता था। विच वॉज बिल्ड इन द मिडल ऑफ द 19th century, जो कि 19वीं शताब्दी के बीचों बीच बनाया गया था। 1850-1860 के आसपास ये मकान बनाया गया था, मैं उसी घर में रहता था। इट वॉज अ फेयरली लार्ज पक्का हाउस, जो कि एक बड़ा सा साफ सुथरा सा पक्का घर था, पक्का हाउस था। मेड ऑफ लाइम स्टोन एंड ब्रिक्स, जो कि चूना पत्थर से और पत्थरों से बना हुआ था। लाइम स्टोन, चूना पत्थर से बना हुआ। ऑन द मॉस्क स्ट्रीट इन द रामेश्वरम, और मेरा घर कहाँ था, मस्जिद वाली गली, मस्जिद वाली गली में, रामेश्वरम में मेरा घर हुआ करता था। माई ऑस्टर फादर यूज टू अवॉइड ऑल इन एसेंशियल कम्फर्ट एंड लग्जरी, और मेरे सादा से, सिंपल से, ऑस्टर सिंपल से, सादा से जो मेरे पिता थे, ईमानदार सच्चे व्यक्ति जो थे, बुद्धिमान व्यक्ति जो थे, वो सारे एसेंशियल चीज़ों से, यानी कि जो ज़रूरतें होती हैं, जो आवश्यक वस्तुएं होती हैं, और सारी कंफर्ट से, सारी लग्जरी से, आराम से दूर रहते थे। जो कठिनाइयों से जीवन जीता है, उसको जीवन जीने का आनंद आता है और वो जानता है जीवन की सच्चाई को। हाउएवर ऑल द नेसेसिटीज वर प्रोवाइडेड फॉर इन टर्म ऑफ, क्योंकि वो जानते थे अगर हम लग्जरी जीवन जिएंगे तो हम लोगों को खाना नहीं खिला पाएंगे, हम घर वालों का भरण पोषण नहीं कर पाएंगे, इसलिए वो अपना सारा पैसा फूड, मेडिसिन और क्लॉथिस, खाने में, दवाइयों में और कपड़ों में ही लगाते थे ताकि भला हो सके। इन फैक्ट आई वुड से माइन वॉज अ वेरी सिक्योर चाइल्ड, खैर खैर मुझे कहना चाहिए कि मेरा जो बचपन रहा है, APJ अब्दुल कलाम कह रहे हैं कि मेरा जो बचपना रहा है वो बहुत ही सिक्योर रहा है, बहुत ही अच्छा बचपना रहा है, बोथ मैटर मैटरली एंड द इमोशनली, मतलब माता पिता की तरफ से, पालन पोषण की तरफ से, और इमोशनली बहुत ही अटैचमेंट भी, यानी मुझे बहुत प्यार भी माता पिता से मिला हुआ है। द सेकेंड वर्ल्ड वार ब्रोक आउट 1939, 1939 की बात हो रही है, दूसरा विश्व युद्ध, एज यू नो फर्स्ट वर्ल्ड वार वाज ब्रोक आउट इन 1913 टू 1919, एंड सेकेंड वर्ल्ड वार वाज ब्रोक आउट फ्रॉम 1939 टू 1945। तो दूसरा विश्व युद्ध शुरू हो गया 1939 की ये बात हो रही है, व्हेन आई वाज 8 ईयर्स ओल्ड, और जब मैं सिर्फ 8 वर्ष का था। 1939 में 8 वर्ष का अगर आप माइनस करोगे 1939 से 8 ईयर्स, तो 1931, इसका मींस ये है कि APJ अब्दुल कलाम का जो बर्थ है वो 1931 का है। व्हेन आई वाज 8 ईयर्स ओल्ड फॉर रीजन आई हैव नेवर बीन एबल टू अंडरस्टैंड अ सडन डिमांड फॉर टैमारिंड सीड्स इरप्टेड इन द मार्केट फॉर रीजन आई हैव नेवर बीन, कह रहे मैं कभी भी नहीं जान पाया, एबल टू अंडरस्टैंड, ये कभी भी समझ नहीं पाया, अ सडन डिमांड फॉर टैमारिंड सीड, अचानक से इमली के बीजों की डिमांड कैसे बढ़ गई, ये कैसे अचानक हुआ, टैमारिंड सीड्स इरप्टेड इन द मार्केट, मार्केट में, बाजार में अचानक से इमली के बीजों की डिमांड बढ़ जाती है। आई यूज टू कलेक्ट द सीड, मैं उन बीजों को, इमली के बीजों को कलेक्ट किया करता, यूज्ड टू कलेक्ट, इकट्ठा कर लिया करता था, उठा लिया करता था, एंड सेल देम टू अ प्रोविजन शॉप, और इकट्ठा करके एक पसरट की दुकान पर, एक प्रोविजन शॉप पर जाकर बेच दिया करता था। ऑन मॉस्क स्ट्रीट, मस्जिद वाली गली में एक पसरट की दुकान थी, प्रोविजन स्टोर था, मैं टैमारिंड सीड्स को इकट्ठा करता था। कौन कह रहे हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया APJ अब्दुल कलाम, हु वॉज द 2 टाइम्स प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, दो बार भारत के राष्ट्रपति रहे,
और अपने बचपन की बात बता रहे हैं कि इमली के बीजों की डिमांड जब 1939 में अचानक से बढ़ जाती है, तो उस डिमांड को पूरा करने के लिए इन्होंने देखा कि इसकी वैल्यू बढ़ गई। तो ये रास्ते में या जहाँ भी इमली के पेड़ों के नीचे जो बीज डले हुआ करते या इमली डली हुआ करती थी, उसको इकट्ठा करते थे और एक प्रोविज़न शॉप पर आकर बेच दिया करते थे। और वो प्रोविज़न शॉप मस्जिद वाली गली में थी। अ डे कलेक्शन वुड फैच मी द प्रिंसली सम ऑफ वन अनाज। दिन भर मैं ये काम किया करता था और दिन भर ये काम करने के बाद कलेक्शन वुड फैच मी अबाउट वन आना, और एक आना मैं इकट्ठा कर लिया करता था। आज के ज़माने में आना तो चलता नहीं है, लेकिन आपको आने के बारे में हो सकता बहुत लेस इन्फॉर्मेशन हो, बहुत कम जानकारी हो, तो मैं आपको बता देता हूँ। फोर आना इक्वल 25 पैसा, 8 आना इक्वल 50 पैसा, एंड 16 आना इक्वल 1 रुपी 100 पैसा। 1 रुपी इक्वल 100 पैसा, एंड 1 रुपी इक्वल 100 पैसा इक्वल 16 आना। तो दैट इज द 16th पार्ट ऑफ 1 रुपी। एक आना 1 रुपए का 16वां भाग, ये एक आना कहलाता है। उस जमाने में बहुत था। माई ब्रादर इन लॉ जलालुद्दीन वुड टेल मी स्टोरी अबाउट द वार। मेरे ब्रादर इन लॉ, मेरे बहनोई ने, ब्रादर इन लॉ कहलाता है, मेरे बहनोई ने, बहन के हस्बैंड ने मुझे, जिनका नाम था जलालुद्दीन, वो टेल मी स्टोरी, उन्होंने मुझे कहानी बताई थी अबाउट द वार, युद्ध के बारे में, कि यह पहला विश्व युद्ध क्या हुआ, दूसरा विश्व युद्ध क्या हुआ, कैसे शुरू हुआ, विच आई वुड लेटर अटेम्प्ट टू ट्रेस इन द हेडलाइंस इन दीना मनी, जो कि बाद में मुझे उनकी बात समझ में आई जब मैंने ट्रेस इन द हेडलाइंस, जब मैंने हेडलाइंस पढ़ी इन दीना मनी। दीना मनी एक अखबार था उस जमाने का, उस जगह का, दीना मनी बहुत बड़ा अखबार था। उस अखबार में जब इन्होंने हेडलाइंस पढ़ी कि वर्ल्ड वार शुरू हो चुका है और वर्ल्ड वार क्या है, इस बारे में जब इन्होंने पढ़ा तब इनको पता चला। आवर एरिया बीइंग आइसोलेटेड, हमारा एरिया पहले से ही आइसोलेटेड था, अलग थलग था, आइलैंड था और बिल्कुल अकेला था। वाज कम्प्लीटली अनअफेक्टेड बाई द वार, जब अलग थलग था, अकेला था, तो युद्ध का इतना फ़र्क हमारे एरिए पर नहीं पड़ा, पता ही नहीं चला। बट सून इंडिया वाज फोर्स टू ज्वाइन द एलीड फोर्सेस, लेकिन बाद में भारत को ये फोर्स किया गया, ज़बरदस्ती की गई कि आप अपनी फोर्सेस को भी ज्वाइन कराइए, अपनी सेना को भी भेजिए, क्योंकि हमारा बहुत सारे देशों के साथ एलीड था, यानी कि एक ग्रुप बना हुआ था, समझौता जिसको कहते हैं, बहुत सारे देशों के साथ समझौता था। तो फोर्स कई देशों ने हमारे देश को किया, आप अपनी सेना को भेजिए, एंड समथिंग लाइक अ स्टेट ऑफ इमरजेंसी वाज डिक्लेयर, और इस तरह की कोई एक बात सबके सामने निकल कर आ रही थी कि जैसे इमरजेंसी डिक्लेयर्ड हो गई हो और चारों तरफ बिल्कुल जो है सेना का ही पूरा का पूरा शासन हो जाए, इसको इमरजेंसी कहते हैं, जिसको आज के टाइम में राष्ट्रपति शासन भी कहते हैं। द फर्स्ट कैजुअल्टी केम इन द फॉर्म ऑफ द सस्पेंशन ऑफ द ट्रेन, तो इस युद्ध का पहला जो रिज़ल्ट आया वो आया कि हमारे यहाँ पर जो ट्रेन आया करती थी वो ट्रेन कैंसिल हो गई। द फर्स्ट कैजुअल्टी केम इन द फॉर्म ऑफ द सस्पेंशन ऑफ द ट्रेन हाल्ट एट द रामेश्वरम स्टेशन। रामेश्वरम स्टेशन तक जो ट्रेन आया करती थी वो ट्रेन को, और रात में रुका करती थी, हल्ट करती थी, वो ट्रेन को सस्पेंड कर दिया गया, यानी कुछ समय के लिए रोक दिया गया, स्थगित कर दिया गया। तो ये पहला रिजल्ट था कि युद्ध की वजह से क्या हुआ, वो एक नतीजा वहाँ पर निकल कर आया था। न्यूज़पेपर नाउ हैड टू बी बंडल्ड एंड थ्रोन आउट फ्रॉम द मूविंग ट्रेन, न्यूज़पेपर आने लगे, वो जो ट्रेन गुजरा करती थी उस ट्रेन से एक बंडल फेंक दिया करते थे ताकि कुछ लोग उठा के उसको बांटे, ये ड्यूटी हुआ करती थी। थ्रोन आउट फ्रॉम द मूविंग ट्रेन, चलती हुई गाड़ी से अखबारों के, अखबार के बंडल जो है वहाँ पर फेंक दिया करते थे। ऑन द रामेश्वरम रोड, रामेश्वरम रोड पर, बिटवीन रामेश्वरम एंड धनुषकोडी, और ये कहाँ था, रामेश्वरम रोड, रामेश्वरम और धनुषकोडी के बीच में जो ट्रेन गुजरती थी
वहाँ पर फेंक दिया। धनुषकोड़ी एक जगह है, एक आइलैंड का नाम है। आप जैसे ही रामेश्वरम से जाओगे तो आपका जो अभी भी बहुत पुराना पुल वहाँ पर बना हुआ है, और वो समुद्र के बीच से ही जाना पड़ता है, और समुद्र का पानी भी उस पटरी पे कभी कभी आ जाता है। दैट फोर्स्ड माई कज़िन शमसुद्दीन हु डिस्ट्रीब्यूटेड न्यूज़पेपर इन रामेश्वरम। मेरा एक कज़िन था जिसका नाम शमसुद्दीन था। ऊपर आपने पढ़ा था जलालुद्दीन, जो कि उनका बहनोई था, और यहाँ पर बात आ रही है शमसुद्दीन की। शमसुद्दीन इनका कज़िन था, चचेरा भाई था। शमसुद्दीन हु डिस्ट्रीब्यूटेड न्यूज़पेपर इन रामेश्वरम। तो शमसुद्दीन का काम क्या था? रामेश्वरम में न्यूज़पेपर को डिस्ट्रीब्यूट करना, ये उसका काम था। टू लुक फॉर अ हेल्पिंग हैंड टू कैच द बंडल। तो उसने मुझसे कहा कि तुम मेरी मदद करो ताकि हम दोनों लोग मिलके बंडल को कलेक्ट करें और लोगों तक न्यूज़पेपर को डिस्ट्रीब्यूट कर सकें। एंड एज इफ नेचुरली आई फिल्ड द स्लॉट। तो एक लोग की उसको जगह खाली थी, उसको ज़रूरत थी, और मैं उस स्लॉट पर बिल्कुल फिट बैठ गया और मैंने उस स्लॉट को फिल्ड कर दिया। शमसुद्दीन हेल्प मी अर्न माई फर्स्ट वेजेस। और इस तरह से पहली बार मैंने मजदूरी करके अपनी पहली कमाई की थी। ये क्वेश्चन आगे आ सकता है कि किस तरह से प्रेसिडेंट APJ अब्दुल कलाम ने अपने पहली मजदूरी या पहली कमाई की थी। तो आप लिख सकते हो कि टू थ्रोइंग या और डिस्ट्रीब्यूटिंग द न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर को डिस्ट्रीब्यूट करके उन्होंने मदद की थी। और इनकी मदद किसने की थी? इनके कज़िन ने, जिसका नाम क्या था? शमसुद्दीन। हाफ अ सेंचुरी लेटर, लगभग 50 साल के बाद, आई कैन स्टिल फील द सर्ज ऑफ प्राइड इन अर्निंग माई ओन मनी फॉर द फर्स्ट टाइम। 50 साल के बाद भी, जब ये राष्ट्रपति बन गए उसके बाद भी इन्होंने बहुत सारी चीज़ों को लिखा है। बहुत बड़े राइटर थे, बहुत सारी बुक्स को ये लिखते थे। ये लिखते हैं कि 50 साल बीतने के बाद भी, आधी सेंचुरी बीत चुकी है, उसके बावजूद भी मुझे जो है अपनी द्वारा कमाई हुई पहली मजदूरी याद है। कि कोई भी इंसान हो जीवन में, मैं भी हूँ, मुझे भी अपनी पहली मजदूरी बहुत अच्छे से याद है। तो कोई भी अपने जीवन में जब भी काम करता है तो वो कभी भी अपनी पहली मजदूरी भूलता नहीं है, और वो हमेशा उसे याद रहती है, फर्स्ट वेज। तो इस तरह से APJ अब्दुल कलाम ने अपनी पहली मजदूरी को कमाया। तो आपने देखा कि APJ अब्दुल कलाम किस तरह से बचपन से जो है काम करते आए हैं, और एक मध्यम वर्गीय परिवार से बिलोंग करते थे। द रिमेनिंग पोर्शन विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट वीडियो। आई होप यू लाइक द वीडियो। इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम, कमेंट इन द कमेंट बॉक्स। इफ यू हैव अ सीरियस प्रॉब्लम टू अंडरस्टैंड, यू कैन कम इन द स्कूल एंड टू डिस्कस दिस टॉपिक विद अस। थैंक यू, वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो।